तो यार शेर सुना दो। दो चार चार ले जा सिरसी को साथ में। ये दो वाली नन्नी जैसी कन्नी वैसी भन्नी अंदर देखिए धर्राएं काट रही है। ओम फो ले भैया ओम फो 3 रुपए की और 3 बातों में अच्छी और खुश हो जाए चच्ची कहाँ से लाई बच्ची। बात बता रही हूँ सच्ची तो गलवाड़ियाँ हंस रही इकट्ठी। क्या नाम है लल्ली तेरा? अरे लल्ली अब तू साथ आई है इकल्ली। तेरी अम्मा सुनागी ना तो उल्ली पल्ली पैसे लिया जल्दी। बड़ा जाड़ा भैया क्या ठिकाना। अल्लाह हम भी तेरे हैं मरने के ताई और बतेरे हैं या इलाही। और निकालूं इसमें से। अरे भैया करनी पड़े बातें ना बच्चे धोरे ना आते फिर बुढ़िया कहे तुम ना कमाते। और मैं रखूं बुढ़िया को राजी जब रोटी मिले ताजी जरा सी हो जा नाराजी तो खानी पड़ जा बासी। अरे ना तुमने पैसे ना धरे क्या कर रहे घर पर गेहूं ना फूट जा तो खा लो। पूरी फैन करी आज ही आज लल्ली मोखा तुलाला 100 का। ये 2 किएंगे और ये 3 किएंगे 4 किए और ये 5 की ये गोल वाली ले लो मजबूत है टूटेगी ना पक्की। टूटेगी ना बहुत दिनों चल जाएगा। ये टक्कर मार दे मैं तोड़ दे 2 वाली के। टक्कर मारेंगे जब वैसे न टूटेगी ये भी। ये वो थोड़ी है फुकना घर में ना घुसना रास्ते में फूट जाना खून लग के धूप लग के। आज ही आगे लल्ला मौका तुराला 100 का। मैं दिया अपनी बुढ़िया को धोखा। और क्या करता साथ लिए फिरता यहीं से ले लो बढ़िया। ना हम यहाँ का क्या करेंगे भैया हमारे घर बतेरे हैं।